ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੁਨੀਆ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਆਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ। BSNL ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, 1.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, 2.25 ਸਾਲ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਹੈਗੀ, ਜਮਾਂ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ ਬਈ। ਟਾਵਰ ਦੇ ਜਮਾਂ ਸਿਖਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਪੂਰੀ ਗਰਮੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਉੱਤੋਂ ਸਾਲ ਮਾਰੀਏ, ਚਾਹੇ ਫਾਹਾ ਲੈ ਕੇ ਮਰੀਏ, ਮਹਿਕਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਉਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭੱਲਾ ਖੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਪਰ ਅੱਜ ਜਾਂ ਮਹਿਕਮਾ ਸਾਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਦੂ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਮਹਿਕਮਾ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਮਰ ਕੇ ਮਰੇ ਪਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਊਂ ਵੀ ਮਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਤਹਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇਤੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈਣਾ। ਤਿੰਨੀ ਟਾਵਰ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਅਸੀਂ 3 ਜਣੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਝਨੀਰ, ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ ਰਾਮਪੁਰਾ, ਰੇਸ਼ਮ ਸਿੰਘ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ, ਬਹਿਮਨ ਕੌਰ ਸਿੰਘ। ਜਮਾਂ ਮਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਬਈ, ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਨੀ ਪੈਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਸਿਰ, ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਹੀ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ ਜਤਿੰਦਰ ਭੱਲਾ ਕਹੀ ਜਾਵੇ ਸਾਨੂੰ, SDO ਕਹੀ ਜਾਵੇ, JTO ਕਹੀ ਜਾਵੇ, ਕੋਈ DC ਕਹੀ ਜਾਵੇ, ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਓ, ਮੀਂਹ ਆਵੇ, ਕਣੀ ਆਵੇ, ਧੁੱਪ ਆਵੇ, ਅਸੀਂ ਮਰਾਂਗੇ ਬਈ। ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਰਹਾਂਗੇ ਅਸੀਂ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੀ ਫਿਕਰ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਦਾ, ਕਾਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਬਸ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਿਆ 1.5-2 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਨੂੰ ਤਨਖਾਹਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ। ਬਸ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ, ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਆ। 1.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ, ਲਾਰਾ ਲਾਣ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕੱਲ ਦੇਵਾਂਗੇ। 10-10 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਅਸੀਂ 20-20 ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਲਾਤਾ, ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ, ਬਹਿਮਣ ਕੌਰ ਸਿੰਘ, ਸਰਦੂਲਗੜ੍ਹ, ਝਨੀਰ, ਮਾਨਸਾ, ਸਾਰੇ ਕਿੱਥੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਰਕਦੀ। ਜਮਾਂ ਅੱਕੇ ਹੋਇਆ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਟਾਵਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜਮਾਂ। ਸਾਡੀ ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਹੀ ਅਰਜ਼ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਨਾ ਕਰੀ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਪੂਰਾ ਵਧੀਆ ਹੱਲ ਕਰ, ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਮਝੌਤਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਮੈਂਟ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਪਰ ਕੋਈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਬੰਦੇ ਸਾਡੇ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਧੱਕੇ ਨਾਲ, ਪਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਠੱਪ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, 12-12, 15-15 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਤਨਖਾਹ ਨਾ ਮਿਲਣੀਆਂ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਉਹੀ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਜੀ, ਅਤੇ 15-15, 16-16 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਨਾ ਮਿਲਣਾ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਮਤਲਬ ਟਾਵਰ ਦੇ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਚੜ੍ਹੇ ਆ, ਇਹ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਉਨਾ ਚਿਰ ਚੱਲੂਗਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ। ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਟਾਵਰ 'ਤੇ? ਟਾਵਰ 'ਤੇ 4 ਬੰਦੇ ਜੀ। चंडीगढ़ में भी बता दिया, चंडीगढ़ से फिर लेटर भी गया कॉर्पोरेट ऑफिस को, कॉर्पोरेट ऑफिस से क्योंकि लेकिन फंड्स नहीं आए तो वो एक इशू पड़ा हुआ है। एक बात बताइए, आपका जो कॉन्ट्रैक्टर है जी, उसके द्वारा आगे पेमेंट नहीं दी गई, हाँ लगातार ये प्रदर्शन कर रहे हैं, उसके खिलाफ आपने कोई एक्शन लिया है? उसके खिलाफ जो एक्शन लेना है वो ले चुके हैं हम लोग, जुलाई में उसका टेंडर खत्म ही हो रहा है, बिल्कुल ले रहे हैं उसका। वो तो टेंडर खत्म हो रहा है, वो अलग बात है, मौजूदा टाइम में जो स्थिति बनी हुई है उसके बारे में आप क्या कहेंगे? इसमें मैं यही कह रहा हूँ, यस नो में जवाब देना मुश्किल इसलिए है कि कॉन्ट्रैक्टर BSNL के खिलाफ हाईकोर्ट में गया हुआ है पेमेंट के लिए, तो वो थोड़ा सा सब जुडिस उस मामले में हो जाता है कि उसके उसके और हमारे बीच में जो मैटर है उस पर बोलना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। अभी ये जो टावर पे चढ़े वो हाईकोर्ट में रिट, केवल हमारे खिलाफ नहीं, बठिंडा के खिलाफ नहीं, और ये मैटर पूरे ऑल ओवर इंडिया का है, और ये जो कॉन्ट्रैक्टर है पूरे चंडीगढ़ दिल्ली से शामिल होते हुए सारे SSC के अगेंस्ट क्या होगा? अब जो वर्कर टावर पे चढ़े हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किनकी है जी? नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी देखिए मतलब किस सेंस में रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये ऊपर चढ़े हैं जान से चाहे। एक बात बताइए, मेरी प्रॉब्लम समझती है, मुझे बताइए मैं क्या करूँ, मान लो मैं भी फिर बैठ जाऊँ धरने पे, तो उसका कोई हल है? उन्होंने चूल्हे ठंडे हो रहे हैं, ये 17 महीने का तनखा नहीं मिलेगी, वो क्या कर रहा? बात आपकी सही है, मैं उनकी बात को गलत नहीं कह रहा हूँ, उनकी प्रॉब्लम को मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जो सॉल्यूशन मेरे एंड से हो सकता है वो मैं कर रहा हूँ, ये भी समझा जाए प्लीज। आपने कितने बार इनके बारे में लिख के दिया? हर महीने में 15 दिन में एक बार, महीने में 2 बार फंड्स मांगे जाते हैं, हर बार इनके लिए फंड्स मांगे जाते हैं,
और कभी 2 लाख आ गए, कभी 7 लाख आ गए, कभी 50,000 आ गए, इस तरह से फंड्स आते हैं, रेगुलरली नहीं आ रहे, 1 महीने छोड़ के, 2 महीने छोड़ के, कभी हर महीने भी आ जाते हैं, मतलब उसकी कोई रेगुलरिटी नहीं है सर। उनका मेरे कंट्रोल में नहीं, उनका कहना 17 महीने से कुछ भी नहीं मिला, उसके बारे में क्या बोलना? नहीं देखिए, मैंने कहा 17 महीने से किसको कितना नहीं मिला है वो कॉन्ट्रैक्टर बता पाएगा, उसके डिटेल हम लोग नहीं रखते, सीधी सी बात ये है। आपने 17 महीने से कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट नहीं दी जी? उसके जून तक के बिल पूरे पेमेंट नहीं हुए, जून तक पिछले जून के जो बिल है उसके जी, वो उसके जी, पहले 87 लाख के बिल पेंडिंग थे, उसमें से जब यहाँ पे 25 जून को ये सब लोग ये बातें हुई थी, इनसे तय हुआ था कि हम 1.5 लाख अरेंज करेंगे, हमने अपनी तरफ से कोशिश करके 1.5 लाख के बजाय 3.5 लाख अरेंज हो पाए, तो 3.5 लाख अरेंज हो गए, तो 3.5 लाख अगर काट देते हैं 87 लाख में से, तो 84 लाख के आसपास रह जाता है, तो 84 लाख उसका जून तक के बिलों का पेंडिंग है BSNL के ऊपर। अगर सर ठेकेदार हाथ खा जाता पेमेंट को, फिर आपका क्या फर्ज बनता है? देखिए रूल तो यही है कि अगर ठेकेदार पेमेंट नहीं करता है तो जो BSNL है उसको पेमेंट करना चाहिए। हाँ, तो फिर अभी तक क्यों नहीं की गई? देखिए समस्या फंड की है, ठेकेदार को पेमेंट करने के लिए पैसा नहीं है और डायरेक्टली पेमेंट करने के लिए पैसा नहीं है। अच्छा एक बात मैं क्लियर कर दूं कि पहले कभी हुआ करता था 20-25 साल पहले जब DOT के टाइम में कि SSAs में एक डिस्क्रेशनरी फंड हुआ करता था जिसमें हम लोग इधर से उधर करके उनको मैनेज कर लेते थे, वो अब ऐसा कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती, हमारे पास एक पैसा नहीं रहता और सारे फंड दिल्ली से आता है, दिल्ली से चंडीगढ़ और चंडीगढ़ से पूरे पंजाब में डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो उसमें हम किसी भी कलेक्शन अकाउंट में या जो दूसरा अकाउंट है उसमें कोई भी हम बैलेंस नहीं रखते, जिस दिन पैसा आया उसी दिन उसको यूज़ करना होगा। आज इनका कोई हल निकलेगा या नहीं? देखिए मैं अभी 2-3 दिन पहले की बात है, इसलिए इतनी जल्दी तो कुछ पॉसिबल है नहीं, 25 को जब आए थे तब इमीडिएटली लेटर लिखा, तो मैं आपको चाहें तो लेटर दिखा भी सकते हैं जो चंडीगढ़ से दिल्ली को लिखा गया था, साफ साफ प्रॉब्लम के बारे में बताया गया था कि बठिंडा में ये प्रॉब्लम हुई है और बाद में प्रॉब्लम इसको बढ़ सकती है, ये भी लिखा गया था, तो एटलीस्ट ये हम तो देखिए हमने जो लिखा था उसे 84 लाख का लिखा था, लेकिन सर्कल ने जो लिखा वो शायद 25-30 लाख का लिखा, तो लेकिन अभी मैं जस्ट आपको यहाँ आने से पहले इसीलिए लेट हो गया, यहाँ आने से पहले मैं सर्कल ऑफिस में बात करके आया हूँ दीवान साहब से, उन्होंने कहा मैं अभी कॉर्पोरेट ऑफिस दिल्ली में बात करता हूँ, क्योंकि कॉर्पोरेट ऑफिस दिल्ली में राइटिंग में देने को तैयार नहीं हो रहा कि हम कब तक आ जाएंगे, लेकिन उनका ये कहना है कि जैसे पहले आया था उससे ज़्यादा आएगा, क्योंकि पोजिशन धीरे धीरे रिकवर होगी। अपने पेमेंट का हमारा पेमेंट नहीं हुआ, BSNL से पेमेंट नहीं हुआ उसको, वही तो बात कर वही बात कोई लॉ एंड फोन लगता नहीं, व्यक्ति पोटेड बाय टावर जो खतरा कोई जाने माने नुकसान दा हो सकता है, कोई गलती देखी? हां जी देख रहे हां की प्रबंध की कितने के पुलिस वाले जी प्रबंध तो लोग साडे लोग कोई प्रबंध नहीं कितने के जी